बाबा मेरा बॉयफ्रेंड मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता, कुछ ऐसा दो ना जिससे मेरा बॉयफ्रेंड मुझसे प्यार करने लगे और मेरे लिए लॉयल रहे। बच्चा तू अपने बॉयफ्रेंड के थोड़े से बाल लेकर फिर देख मैं उसे तेरे प्यार में कैसा दीवाना कर दूंगा। सच में बाबा? हाँ ठीक है बाबा, मैं सिर्फ 2 मिनट में आई। ये लो बाबा। अरे बच्चा ये किस किस के बाल ले आई तू? मैंने तुझसे ये बोला था जिससे तू प्यार करती है उसके बाल लाना सिर्फ। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, जाते जाते कमेंट में जय महालक्ष्मी लिख। हाँ तो बाबा ये बाल उन सभी मर्दों के जिनसे मैं प्यार करती हूँ। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार।